हमने पावर दे दिया, यहाँ पे पावर आ गया। पावर देने से कोई घच-पच नहीं हुआ। चलिए इसको हमको हाथ में लेना होगा। वायर बाबू हमने वायर को लंबा किया कि हम इसको हाथ में ले नहीं सकें। बाद बाकी चीज़ हमारा पीछे रहेगा, हमको कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ही हम का लेके बैठे हैं मेरे भाई। अब ये आप देख लीजिए यहाँ पे। और सबसे पहली टेस्टिंग जो हम इस पे करेंगे, कोई नॉर्मल टेस्टिंग से हम नहीं स्टार्ट करेंगे। आप लोग साथियों इसका वॉल्यूम लेवल ज़रूर देखिएगा, ये करीब 60% पे है। यहाँ कहाँ दिखा रहे हो भास्कर भाई? ये 60% पे हमारा ये लेवल है। तो इसी पे भी हम उसको टेस्ट करेंगे और डायरेक्ट, कोई स्लो कोई फास्ट नहीं, डायरेक्ट मेरे ख्याल से ऑडियो चल रही होगी, ज़रा-सा भी साउंड, ज़रा-सा भी हैमिंग नहीं, हम डायरेक्ट म्यूज़िक देते हैं। हाँ, ऑडियो चल रही है मेरे भाई। और उसी वॉल्यूम पे अब आप देखिएगा अभी। वाह मेरे भाई! ये 200 वाट का धक्का शुरू हुआ है, ये देख लीजिए।